हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना और उसके पास में बने बेल आइकन को भी प्रेस करना। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने एक सब्सक्राइबर का सेटअप दिखाऊंगा। ये जो सेटअप है ये बहुत बड़ा सेटअप तो नहीं कह सकते, पर फिर भी ठीक ठाक सेटअप है। इनके पास जो है 20 पेयर बजरी के हैं, जिनको उन्होंने सेपरेट केजेस में भी रख रखा है और कॉलोनी भी बना रखी है। और साथ ही साथ इनके पास 8 से 10 पेयर जेब्रा फ्रिंचेस के भी मौजूद है। तो आपको अगर इनसे कोई बर्ड्स वगैरह ख़रीदने हो तो मैं इनका नाम और नंबर आपको इसके पर इस वीडियो में शो कर दूंगा, जो आप देख सकते हैं और इनसे बात करके इनसे परचेज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये कुछ इनके सेपरेट केजेस है, जिनकी प्रोग्रेस भी बहुत अच्छी आई हुई है। इनके पास सारे पेयर्स जो है बजरी के वो बहुत अच्छे ब्रीड कर रहे हैं और साथ ही साथ जेब्रा फिंचेस की बहुत अच्छी ब्रीड आई हुई है। और किसी में बच्चे हैं तो किसी में अंडे हैं, जो आपको आगे देखने को मिलेगा। ये जेब्रा फ्रिंचेस है, केजेस है, सेपरेट केजेस है। आप देख सकते हैं ये जेब्रा फ्रिंचेस बहुत ही खूबसूरत है, दिखने में बहुत ही अच्छे हैं और सब ने ब्रीड की हुई है, जो आपको आगे वीडियो में दिखाएंगे। फ्रेंड्स, ये इनकी कॉलोनी की प्रोग्रेस है। आप देख सकते हैं कॉलोनी में बजरी जो पहले ही मटका है, पहले ही मटकी में इन्होंने 3 से 4 चिक्स हैच कराए हुए हैं और ये बहुत अच्छे तरह से बच्चों को पाल रहा है। अब ये देखिए, ये इनकी ओपन है, मतलब कॉलोनी है। कॉलोनी में इन्होंने नंबर से मटकियाँ लगा रखे हैं और ये इनके सेपरेट केजेस है। इन्होंने कुछ सेपरेट कर रखे हैं और कुछ कॉलोनी में छोड़ रखे हैं। ये आप देख सकते हैं कॉलोनी में कुछ बर्ड ऊपर फ्लाई कर रहे हैं। कॉलोनी की दूसरी मटकी है। इस मटकी में भी बहुत अच्छा प्रोग्रेस देखने को मिल रहा है और इसके बच्चे बहुत बड़े भी हो चुके हैं। इसके जो बच्चे हैं ये बहुत ही अच्छे कलर के हैं, आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये आप इसकी दूसरी मटकी देख सकते हैं। इसकी जो फीमेल है ये बहुत ही खूबसूरत है और इसने एक अंडा दे रखा है, ये आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप जो कॉलोनी के दूसरे बर्ड्स है ये भी देख सकते हैं। इनके जो बर्ड्स है बहुत ही हेल्दी और अच्छे कलर्स के हैं। ये मटकी खाली है। सो फ्रेंड्स, अब आपको इनके सेपरेट केजेस दिखाते हैं। ये सेपरेट केजेस में ये जो आप नर देख रहे हैं ये लटीनों का नर है और इसकी मादी ने भी अंडे हैच करा रखे, मतलब चिक्स निकाल रखे। ये आप देख सकते हैं इन्होंने 3 या 4 चिक्स हैच करा रखे और ये अभी इनको फीड करवा रही है। ये जो मादी है ये बहुत ही अच्छे से फीड करवाती है और इनफैक्ट ये जो पेयर है ये बहुत ही अच्छे बच्चों को पालता है। ये जो बर्ड्स है, ये मतलब पेयर है, ये कम से कम 7 से 8 बच्चे पाल लेता है आराम से। सो फ्रेंड्स, ये इनका दूसरा पेयर है। ये आप देख सकते हैं ये इनका दूसरा पेयर है। ये जो है ये इनका तीसरा पेयर है। अब देखिए ये इनका तीसरा पेयर है और ये जो नर है ये बहुत ही खूबसूरत कलर का है। इन्होंने इनको ग्रीन फ्रूट दे रखा है तो ये अभी वो खा रहे हैं। और इनके देखिए नर और मादी दोनों एक ही सेम कलर के हैं और इन्होंने 4 बच्चे हैच कराए हुए हैं। और ये जो पेयर है ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत पेयर है। और ये जो बच्चे हैं ये काफ़ी बड़े हो चुके हैं। अगर आप में से किसी भाई को या किसी को भी बर्ड्स की ज़रूरत हो, बर्ड्स की नीड्स हो, बर्ड्स खरीदना चाहे तो आप इनसे कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। ये आपको बर्ड्स प्रोवाइड करवा देंगे। सो फ्रेंड्स, इनका जो बर्ड्स है, जो ब्रीडर पेयर है वो भी बहुत ज़्यादा हेल्दी है और इनके जो बर्ड्स के चिक्स है ये भी बहुत अच्छे हेल्दी है, क्योंकि ये भाई बर्ड्स को बहुत अच्छा फूड देते हैं, इनका प्रॉपर ध्यान रखते हैं, प्रॉपर मेडिसिन वगैरह यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये इनका एक और पेयर है जिसका ये जो मेल है ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। आप देख सकते हैं ये मेल बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और इसकी फ़ीमेल ने शायद अंडे दे रखे हैं। ये फ़ीमेल इसके अंदर बैठी है पर इसने अभी तक कोई अंडा नहीं दिया है, पर ये बहुत ही जल्दी अंडे दे देगी। ये मादी लोडेड है, आप देख सकते हैं ये मादी लोडेड है और ये बहुत ही जल्दी अंडे भी दे देगी। इसका जो कलर है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ये जो मादी है ये बहुत ही खूबसूरत है। इवन इनका ये जो पेयर है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, पेयर खूबसूरत है।
सो फ्रेंड्स, ये इनका एक और पेयर है, ये आप देख सकते हैं। ये पेयर भी दिखने में बहुत खूबसूरत है। इसका मेल जो है ये वाइल्ड बजरी का है और फीमेल लटीनो की है, जिसने एक अंडा दे रखा है। ये बाद में और अंडे देगी, पर ये पेयर भी बहुत खूबसूरत और हेल्दी है। और ये जो अल्बिनो है ये रेड आई है। फ्रेंड्स, ये इनका एक और पेयर है जो सेम वैसा ही है, लटीनो की फ़ीमेल और वाइल्ड बजरी का मेल। ये जो आप मेल देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और फुल अडल्ट हो चुका है। इसने ब्रीड भी की हुई है और ये दिखने में बहुत अच्छा दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं ये जो है इनकी कॉलोनी है, ये ओपन है। कॉलोनी में भी ये ब्रीड लेते हैं। ये इनके कुछ सेपरेट केजेज है। सो फ्रेंड्स, ये इनके जेब्रा फ्रिंच है। आप देख सकते हैं इन्होंने बहुत अच्छी तरह से नेस्टिंग की हुई है और इन्होंने बच्चे भी हैच करा रखे हैं। इन्होंने शायद 3 या 4 बच्चे हैच कराए हुए हैं। ये इनके दूसरा पेयर है। आप देख सकते हैं ये दोनों ही ब्राउन में, मेल और फीमेल दोनों ही ब्राउन में है। इसमें इन्होंने शायद 2 अंडे दे रखे हैं। देख सकते हैं इसमें 2 अंडे दे रखे हैं। ये इनका तीसरा ब्रीडर पेयर है जो दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और इन्होंने भी 3 से 4 बच्चे हैच कराए हुए हैं। आप देख सकते हैं ये। तो फ्रेंड, ये इनका नेक्स्ट पेयर है जिनके दोनों मेल और फीमेल ब्राउन कलर में है और इन्होंने भी 2 अंडे ले किए हुए हैं। ये पेयर भी बहुत खूबसूरत है और ये इनका नेक्स्ट पेयर है जेब्रा फिंचेस का ही। फ्रेंड्स, इन्होंने भी देखिए 4 से 5 चिक हैच कराए हुए हैं। इसमें समझ में नहीं आ रहा, पर 4 से 5 चिक हैच है। सो फ्रेंड्स, हम फिर से इनकी कॉलोनी यानी ओपन वाले में आ चुके हैं। आप देख सकते हैं इनके बच्चे। और ये देखिए, ये किसी पेयर ने बच्चे निकाले हुए हैं। इन्होंने 2, 2, 4, 2, 6 बच्चे हैच कराए हुए हैं, जिसमें से 3 बड़े हैं, 2 मिडिल में है और 1 बिल्कुल ही छोटा है। आप देख सकते हैं ये बच्चों की भराई भी बहुत अच्छे से, मतलब फीडिंग भी बहुत अच्छे से हो रही है। आप देख सकते हैं ये इनकी कॉलोनी है जो मैं आपको पहले दिखा चुका हूँ। इनके जो बर्ड्स है ये कितने हेल्दी है और इनके साइज भी बहुत ही अच्छा है। ये जो बेसिकली फूड यूज़ कर रहे हैं, सीड यूज़ कर रहे हैं, वो है कंगनी और ये इनके सेफ रेट केजेस।